आज मैं आपको कुछ ऐसे फैक्ट्स बताऊंगा जिन्हें जानकर आपको हैरानी होगी। फैक्ट नंबर 1, मोनालिसा के पास आईब्रोज नहीं थी। फैक्ट नंबर 2, द स्ट्रॉन्गेस्ट मसल आपकी ह्यूमन बॉडी में टंग है। फैक्ट नंबर 3, मैं हूँ यानी कि आई एम एक शॉर्टेस्ट कंप्लीट सेंटेंस है जो पूरी इंग्लिश लैंग्वेज में। फैक्ट नंबर 4, -40 डिग्री सेल्सियस वो -40 डिग्री फ़ारेनहाइट के बराबर है यानी कि एग्जैक्टली सेम है। फैक्ट नंबर 5, आप सब अपनी लाइफ में पलके तो झपकाते ही होंगे, पर आपको ये जानकर हैरानी होगी कि वो मैन के कंपैरिजन में 2 गुना ज़्यादा पलके झपकाती हैं। फैक्ट नंबर 6, आपको पता है जब आप सीखते हो, स्नीज करते हो, तब आपका हार्ट 1 मिली सेकेंड के लिए स्टॉप हो जाता है।